हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सबको ये बताने वाली हूँ कि वीडियो के एंड में फ़नी मेम्स या फिर सैड वॉइस या फिर लाफिंग वॉइस कैसे ऐड करते हैं। जैसे कि अगर हम कोई भी कॉमेडी करते हैं, शॉट लेते हैं, कॉमेडी शॉट लेते हैं, तो उसके एंड में जो हंसने की आवाज़ आती है या फिर रोने की आवाज़ आती है या फिर सैड वॉइस आती है, तो वो हम लोग कैसे ऐड करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ले चलती हूँ आपको अपने प्ले स्टोर में। तो प्ले स्टोर में हम आ गए हैं फ्रेंड्स, और यहाँ आने के बाद हमें सबसे पहले सर्च करना होगा जेनेरिया कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। तो फ्रेंड्स, ये है जेनेरिया कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। हम इस पर क्लिक करेंगे। ये मेरे फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो इसलिए ये ओपन का ऑप्शन आ रहा है। तो अब हम इसे ओपन करेंगे। आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं होगा तो आपको ये करना होगा। तो नेटवर्क इशू है, इस कारण से थोड़ा स्लो ओपन हो रहा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये अभी ओपन हो गया है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे काफ़ी सारे साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे फ़ोटो है, फेल है, नुन है, फ़नी बेबी लाफिंग है, फ़नी लाफिंग, बेबी लाफिंग, ईयर्स ओल्ड मैन एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे हैं। तो आप इसमें से अपने पसंद के, अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोई सा भी साउंड सेलेक्ट करके, जैसे ये है फ़नी लाफिंग साउंड, ये है, तो मैंने इस पर क्लिक किया है। उसके बाद अगर मुझे इसे डाउनलोड करना होगा तो मैं इसे डाउनलोड पेज पे क्लिक करूँगी, और यहाँ से ये डाउनलोड MP3 है, यहाँ पे लिखा हुआ है। हम लोग यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेंगे, और ये फ़ाइल डाउनलोड करके हमारे फाइल मैनेजर में जाकर सेव हो जाएगा। तो इसके बाद फ्रेंड्स, हमें क्या करना है कि हमें जाना है काइनमास्टर में। अगर आपके फ़ोन में ये है रौनक की माँ जी, दीजिए, रूड है, तो आपको फंसी है, कार सीट ज़्यादा सेफ रहेगी, इंस्टॉल करना होगा, सॉरी। तो क्योंकि मेरे फ़ोन में ये है तो मैं आपको डायरेक्टली ये दिखा रही हूँ। काइनमास्टर, हाँ, यहाँ है। तो 1 मिनट को ले लीजिए। अभी ये हो गया। तो हम लोग यहाँ इस पर क्लिक करेंगे। काइनमास्टर में आने के बाद क्रिएट न्यू पे हम कुछ भी नाम दे देंगे, क्रिएट करेंगे। और फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो भी वीडियो रहेगा हमें उसे सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मेरा मान लीजिए ये वीडियो है, ठीक है, ये हमने ये सेलेक्ट कर लिया। हमने ये सेलेक्ट कर लिया। तो फिर अगर मुझे यहाँ पे वो फ़नी साउंड जो मैंने डाउनलोड किया है वो ऐड करना है, तो मुझे उसके लिए क्या करना होगा कि यहाँ पे आने के बाद ऑडियो में आना होगा। ऑडियो में आने के बाद में हमें अपने फ़ोल्डर में आना होगा जहाँ पे हमने वो सेव किया है। तो हम अपने फ़ोल्डर में आ जाएंगे। ये डाउनलोड में आ गया, यहाँ पे स्टैंडर्ड रिकॉर्डिंग, ये हो गया। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये साउंड यहाँ पे ऐड हो गया। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से आप लोग भी अपने वीडियोस में, शॉर्ट वीडियोस या लॉन्ग वीडियो जो भी हैं, उसमें आप किसी भी तरह का साउंड इफ़ेक्ट ऐड कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियोज़ को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।